प्रियंका जी आपके लिए शायरी है, जरा ध्यान से सुनिएगा। तो चलिए शायरी को स्टार्ट करती हूँ। प्रियंका जी जहर से अधिक खतरनाक है यह प्यार, कि प्रियंका जी जहर से अधिक खतरनाक है यह प्यार, जो भी चख लेता है मर मर के जीता है। उतर जाते हैं दिल में कुछ लोग इस कदर, उनको निकालो तो जान निकल जाती है। आई लव यू प्रियंका जी।